आ जाओ जनाबे अली, आ जाओ आ जाओ, सारे आ जाओ। जिन लोगों में सब्र ना हो। गाइस अपना खाने का वक्त हो गया है। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड आफ्टरनून। हम हैं एक नए एडवेंचर पे। जी हाँ, मगर वी आर इन द यूके, वी आर इन यॉर्कशायर और यहाँ पे हम आए हैं एक वाटरफॉल देखने इन बोल्टन एबी। हम माशाल्लाह हमारी big massive family, like about, I would say, I'm not quite sure, I'm over my head, I'm going to say like 7 families are here for a great walk to the waterfall and we have our picnic lunch। और हम सब लंच बाद में करेंगे। अभी हम लोग सब इकट्ठे हो रहे हैं एक जगह पे और हम यहाँ पे जैसे मैंने कहा हम वो करेंगे टू द वाटरफॉल्स एंड बैक। और मैं आपको ये गिरदोनवा दिखाती हूँ। दीज आर द गिरदोनवास। अभी हम ये लोग इकट्ठे हुए हैं और बाकी के अभी आ रहे हैं। सो दैट्स व्हाट वी आर। और ये जी सारी गाड़ियाँ, ये है पानी। वी डोंट नो विच साइड द एंट्री इज़ गोना बी। और हम सब वो करेंगे उस साइड पे और अभी इकट्ठे होने रहे हैं। विल गिव एवरीबॉडी अबाउट 10-15 minutes more to get together. Okay, come here. अस्सलाम। So this is the place जहाँ पे ज़्यादा रौनक लगी हुई है। So yeah, there's our girls walking around। कुछ वो हो रहे और ये सारा इर्द गिर्द का। Hey Ushi, how are you doing Ushwa? How is Huda? So अब सारे तैयार हैं, सब आगे हुए हैं। That's all our family। जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारी बाजी हैं, वो हमारे भाईजान हैं, वो हमारे दूसरे भाईजान हैं और वो हमारे वो हैं। तो ये सो ये है सारे। आप क्या देख रही हो? आप क्या देख रही हो? आप दिखाओ। और क्या कह रहे हैं 45 मिनट्स कह रहे हैं जी, 45 मिनट्स टू द वाटरफॉल। मगर यहाँ पे डिफरेंट ट्रैक्स हैं जिन पे आप जा सकते हैं। कुछ लोग हमारे प्राम्स लेके आए हुए हैं तो वो वाटरफॉल तक नहीं जा सकते बिकॉज इट्स गोना बी अ बिट मोर हार्डर एंड वहाँ पे प्राम्स नहीं चलेंगी। मगर चले जी, देखते हैं हम लोग जब पहुँचते हैं रास्ते में क्या क्या है। शशि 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 कि वहाँ पे क्या हुआ है? वो कह रहे हैं इधर से चलो। क्या हो गया? ਉਹ ਵੈਲੀ ਆਫ ਡੈਜ਼ੋਲੇਸ਼ਨ ਇੱਧਰ ਲਿਖਿਆ ਹੈ। ਬਸ ਇੱਧਰ ਨਿਕਲ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ। वो नहीं लिखा हुआ? वो क्या है? ਹਾਂ ਤੇ ਐਰੋ ਇੱਧਰ ਲੱਗਿਆ ਨਾ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਉਹ ਬਾਜੀ ਫੀਲਡਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਨਾ ਹੋਵੇ। आ जाए जी, आ जाए, आ जाए जी, आ जाए। ਗਾਵਾਂ ਸ਼ਾਮਾਂ ਦਾ ਦੁੱਧ ਨਾ ਪੀਏ। आ जाओ जनाबे अली, आ जाओ आ जाओ, सारे आ जाओ। मेरा रेवड़ आ रहा है, मेरा रेवड़। Excuse me guys, go on. Come on guys. Look, there's come on. आ जाओ आ जाओ आ जाओ, छेती छेती आ जाओ। चलो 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 चलो।
जी तो ये वाटरफॉल वो रही कहीं पे, और ये है जी मेरे। Are you sure this is the way? वो दूर दूर तक हमारे आ रहे हैं। Yeah, I think leave the kids up there. Yeah, but you might need to hold on to something. चलो चलो शाबाश। जिन लोगों में सब्र ना हो फिर। अच्छा आपने भी इधर से जाना है, जाओ जी जाओ। तो हम लोग ओह वाओ, वो वहाँ कहाँ चले गए, वो देखे कहाँ पे पहुँचे हुए हैं। Mama, pass your phone. Can I take a photo? ठहर जाओ ठहर जाओ ठहर जाओ जी। तो ये हम पहुँच गए हैं वाटरफॉल पे। ये देखे जी, वो वाले वो ऊपर फिर रहे, वो रे, और बाकी का ये है। ये जी फॉल्स, और उसके गिरदो नवा। ये जी कुछ और पहुंचे हैं। उस तरह कुछ वो ऊपर वाली साइड पे गए थे, वो आ रहे हैं हमारे। ये जी हमारी बेबी भी आ गए। बेबी प्राम कहाँ है? ठीक है। उश्वा आपने तारने जूते। एक गोरा वा, बाकी सारा सियापिया। जी तो हमारी वाटरफॉल की सैर हो गई। अब हम लोग वापस जा रहे हैं, तो मैं आपको ऊपर जाके दिखाती हूँ जब हम खाना वाना खाएंगे। ठीक है, तो उसी पाथ पे हम वापस जाएंगे। ये पाथ है।
गाइस अब ना खाने का वक्त हो गया है। ये जी सब आगे इकट्ठे हो गए, खाना खा रहे हैं। अब सब लेके आए हैं, सब एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे। ये देखिए सब। ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਵਾ ਹਾਂ Yes, on that. ਕੱਪ ਹਰੀ ਕੱਪ ਤੁਹਾਡੇ बन गई चाय, बन गई चाय। इसके साथ ही मैं आप लोगों से लूंगी इजाजत कि जी हाँ, सबकी तरफ से, मैशअप की तरफ से अल्लाह हाफिज।